छाती में कफ, बलगम और जकड़न से परेशान हैं तो जानते हैं आज एक ऐसे घरेलू उपाय के बारे में जो आपकी इस सारी समस्याओं को दूर कर देगा। आपको एक गिलास दूध में 10 ग्राम के करीब अदरक को कूट कर उसमें डाल लेना है और खूब अच्छी तरह से खौला लेना है और खौलाने के बाद सोते समय पी लेना है। देखेंगे कि आपकी कुछ दिनों में यह समस्या दूर हो जाएगी। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।